फ्रेंड्स जय मां समले तो आज ब्लॉग टाइम स्टार्ट हो गया हमें जो आज बुर्ला वाटर पार्क है बोले क्या गुडे वाटरफॉल एटा क्या ऑर्गेनाइज जाइनु रिसेंट तो आम आज तीनटा जाऊँ आज सेनके जाऊँ तो चलो ब्लॉग ना देखू तो पाके पहुँचल न आगे पहुँची जी खाबार अच्छे खाइबू कि ना खाऊ पैसा ना दिए दुई लोग मुँह गुपचुप टे खावा सो चलो टे खाईदे कहाँ लगो खाइबू कि नहीं खाऊ दियो गुपचुप 3 प्लेट दियो तो कहाँ लगो तोर मन ना तो गुपचुप तो खाई भागमु गले गले बड़ बड़ एटा गुपचुप खावा लगी दोना तो ठिया हो भाई स्टार्ट कर देला नो भाई स्टार्ट कर देला हमको गुपचुप मिलला न दे हमें तो खामा नहीं दुहे ना गुपचुप खाए देखो मोटा ना खाबो दर की तू पता खाबो तो चलो खा मुझे देखा मैं कहना खाऊ जा देखो हटा के दे कहना खाऊ जो देखो फुल स्पीड रे पूरा आ दुकान सब खाइ देबा की हो रे जो हो जाना का सब खाइ देबा दुकान सब खाबो और बिना छाड़ फुल स्पीड खाऊ जे तो खाई गरेटा बाहरी गनु का लगे ठोकी दला मते तो कम दला वही लागती सामने एरा गुपचुप पे मुंह पुस्तल मार लो और भाई तो ठीक है खाई ना पाला लगे तो ना लगे ना मते जवा दला लगा चलो दिमाग में लगे चलो इन व्यू देखे चल टैग हाजी तक भाई दिया दुगुना मतलब बोल लावर का कर मको मुझे संगे पुरु दुनो में ये तो जैन तो हम दुर्गुड माल लोड दिले दूध माल लोड दिले दुर्गुड पीटे
ए धुरकुट मार के ओ भाई हीरो मैं अमीर हूँ, बहुत पैसा है मेरे पास। हीरो हीरो तो देखी दुकान सैलू और मारलू जिमू एजेंट बार तैयारी चली है बोली बोली के लिए जीता कुछ याद है तो एजेंट जिमू दिन की कोई थी केन के ना टड़ा केन की जाऊँ भूली हुई थी बोला रे जिमा तो बुर्ला एजेंट जिमू वाटरफॉल जिंदगी आमर बुर्ला रे अच्छे तो मैं रिसेंट जाई हम अग्नि संगे तो सेकंड टाइम फिर इनके मन लगला जाऊ जो स्विमिंग पूल सॉरी स्विमिंग पूल तो चलो जाऊँ फिर के डायरेक्ट पलैल भितर अच्छे टे भितर रही टे भितर अच्छे जानी ना परवेंद्र थाने अच्छे नहीं देखिए तो भी नहीं कवर तो नहीं भी कवर कर चलो एंता थाने अच्छे से मैंने क्या कहूँ हॉस्पिटल दे क्या जाओ चल गली रही है बोलिए चलो पेनर जेन लगी जानी ना पर लेफ्ट तो एंता अच्छे देखो तो पूरा पटेल नर्सिंग होम नर्सिंग होम भितर पूरा सेटा हेटा गेट है यस तो देखते ही हो जो नज़ारा एंता ही थी सो फाइनाली पहुँची गलु वाटरफॉल जेटा कि भितर अच्छे जो हुआ सब जल्दी तो चलो जीवा भीतर की केंदा अच्छे देखो चलो जिम भी अच्छे वो है ना जिम भी अच्छे गाधु दे देखो कहीं रे खुल रे भाई कहीं बोले कहीं ना लगे घंटे पर तो डायरेक्ट कहबा भीतर के एंट्री है गला रे भाई चलो का हमार के जन चलो बाहर चलो चलो अड्डे कौन की जाऊँ चलो अच्छा मोबाइल टे भिजा बार अच्छे बहुत दिन उन्हें गाधे चलो टे भिजा क्या भाई कितना लगी भाई हो तू था लोडिंग चल बुरी दवा दी चलो चलो गुड माय 1 2 आमे हेउब्रु इथन देवार चलो यही हेउब्रु चल मीडिया में बोला नहीं सब संगे जिमा संगे थोड़े चलो बे तो चलो देव में हेउब्रु इटा चढ़वाले पूरा रेडी चढ़ के नार चढ़ हो देखनी इटा पर्वत चढ़ू जे चढ़ मकर चढ़ पहले दिन क्या पछाड़ू इटा बाहुबली चढ़ू जा गुटे पूरा धोती कुर्ता पिंधि चढ़ू जे इटा धोती आ चश्मा सागे देखते दी के पिला भाई जगू जी अरे भैया हीरो बोले ला
1 2 3 4 तो आमर संगे गुटे एंता प्राणी टी आई जे देखे दउ छारो आमे ता पाके लिए देखो जे इडा मोर छुआ केना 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 सुई जे हमर गुटे पिलाडे मोर डार्लिंग ए देख सुई जे हमर पिलाडे देखो धोती चाप हमर धोती चाप स्टाइलिश तो चलो हमें गुटे जन कंपटीशन टे करमु तो चलो हिमा में कंपटीशन करमा इनकी जे पहुंचवा फास्ट से हवा विनर आज ये लास्ट है से लूजर मुझे really fast और भाई गड़ा सेकंड अब लूजर अब जो या मैं पहला नहीं बे मैं बोला मैं पहला हां दुईटा लेकिन चीजों संगे की लास्ट है ना चलो गया A few moments later. तो फाइनली गादी उदा साइलु कोई न पूरा मस्त जगह আছে तो गुटे घंटा के 100 टका हमें तीन जन या मुई सचिन और संजय 300 टका देख रही मिनिमम घंटे 20 मिनट गादल में हो जाऊ तो जे भी आसले बुला भितरे अच्छे बाकी जानी ना पारत कि गोटे वाटरफॉल अच्छे वाटरफॉल ना बुला वाटरफॉल भी तो कहला पार तो इनके आसन बहुत भल लगुचे बहुत भल लगला जी केना लगला घंटा तंता लागी से लेकिन भल लागी से लागी से लेकिन भल लागी से पाना टिके चप चप करते नहीं पाना टिके लट लट तो हेतिले टिके भल नाला नाला बहुत भल लगला तीन जन आइलु घंटे 20 मिनट गादी जाऊँ 300 टका गोल तो आपण मैंने भी आसुन आ जदि वीडियो भल लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करबे सफा कर ले कमेंट करबे केनता लागला जी तो एतकी तला वीडियो भल लाइक शेयर सब्सक्राइब करबे आ मोर एसजे ब्लॉग यूट्यूब चैनल के ठीक है सब्सक्राइब करबे तो देखो तो चलो फिर नेक्स्ट ब्लॉग में फिर भेड़ेगा जय मां समले।